हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यूज़ सत्तर फ्रेंड्स। आज की शॉर्ट में आप लोग को टीवीएस अपाची आरटीआर की इंजन टिक टिक साउंड को रिपेयर करके बताऊंगा। तो इंजन का तो फाइनली गाइस इंजन रिपेयर करने के बाद साउंड सुनो। सो गाइस वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अच्छा लगा तो लाइक कर दो और भी इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। सो गाइस थैंक्स फॉर वाचिंग दिस।